दोस्तों ये गाड़ी वाला जा रहा होता है, तभी ये दोनों हरामी चोर पीछे से आते हैं और इस टायर को गाड़ी में फंसा देता है और उस पर बिरयानी रख देते हैं। और ये गाड़ी वाला देखता है और कहता है ये क्या गाड़ी में फंसा हुआ है। तभी ये गाड़ी रोकता है और आकर देखता है, तभी कहता है ये बिरयानी किसने रखी है। तभी ये चोर आते हैं और गाड़ी में बैठ जाते हैं और गाड़ी को स्टार्ट करता है। तभी ये आदमी गाड़ी में बैठ जाता है और कॉल करता है और कहता है तुम जल्दी आओ, बिरयानी का इंतजाम हो गया। तभी ये गाड़ी को लेकर आता है और रोकता है। इधर ये लोग बिरयानी खा रहे होते हैं। तभी ये पीछे देखता और कहता है तुम लोग कौन हो। तभी ये कहता है हम गाड़ी के मालिक हैं। दोस्तों आगे जो हुआ उसे देखने से पहले खाटू श्याम जी के सच्चे भक्त चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तभी कहता है यही चोर है और इसे मारने लगते हैं।